वीडियो में आपको बताने वाले दोस्तों बाइक की चैन कैसे चेक कर सकते हैं। आपकी चैन लूज है या टाइट है। देख सकते हैं ये स्प्लेंडर बाइक है दोस्तों, इसकी चैन देखें बहुत ज़्यादा लूज है। देख सकते हैं आप चैन कवर में लग के चल रही देख सकते हैं आप, और बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आ रही है जैसे कि चैन मतलब कि टूट जाएगी। तो ये देख सकते हैं आप। ये भाई हमारे पास आए, बोले कि इसमें चैन टूट गई, देखो इसकी आवाज़ बहुत आ रही है दोस्तों। इस तरह से आवाज़ आती है जब चैन बहुत लूज होती है तो चैन कवर में लग के चलती है दोस्तों। ये आपको दूसरी स्प्लेंडर दिखा रहे हैं, देख सकते हैं ये देखें। तो दोस्तों इसकी कैप को इस तरह से निकालेंगे, देख सकते हैं इसमें कैप लग रही, देख सकते हैं आप। अगर इस तरह से चैन होती समझ लो कि आपकी चैन सही है, ना ज़्यादा लूज है ना ज़्यादा टाइट है, देख सकते हैं आप। इस तरह से चैन को होना चाहिए, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों वीडियो कुछ सीखने मिली, वीडियो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। इसी वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहना। इस कैप को लगा दें दोस्तों, इससे क्या होता है मिट्टी